आज मैं आपके सामने इन्वर्सल का एक साउंड प्रॉब्लम के लिए कैसे सॉल्व किया जाता है सो मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। आप देख सकते हैं कोई सा भी वीडियो चला। देख सकते हैं कि इसका ऑडियो फुल है, आवाज़ म्यूट है। इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाता है सो मैं बताता हूँ। आप देख रहे हैं आईसी, इसके पिन नंबर 7 और 8 को हम शॉर्ट करेंगे तो इसको ऑडियो ये भी केवल प्रॉब्लम कर रही है जिसके कारण वीडियो गायब हो जा रहा है। 7 और 8 को अगर हम शॉर्ट करते हैं तो ऑडियो आ जाएंगे। देखो दोस्तों, जैसा कि आप सुन सकते हैं, देख लो ये 7 और 8 तीन को शॉर्ट करने पर ऑडियो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। जैसा कि BFD के बगल में 2 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, एक ये और एक ये। इन दोनों में से कोई एक ओपन करने से भी ऑडियो म्यूट सेक्शन ऑन हो जाता है, लेकिन नहीं, इसके बजाय आप यहाँ 7 और 8 को शॉर्ट कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, अब इसे प्लग करके हम शॉर्ट कर देते हैं पिन को। ये देखिए दोस्तों, मैंने 7 और 8 पिन को शॉर्ट कर दिए हैं। अब हमारा ये ऑडियो प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। ये सैमसंग का कोई लोकल में टीवी है। ठीक है दोस्तों, मेरा नाम है आलोक पासवान, मैं भारत इलेक्ट्रॉनिक्स से। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।